हरे कृष्णा राधे राधे। कैसे हो आप सब? मैं भी ठीक हूँ और मेरे दूर से बच्चे भी ठीक हैं। ये देखो, ये छोटे वाले बहुत शैतान है। ठीक है कि जैसे पगड़ी वगैरह उड़ाती हूँ वो भी उतार देते हैं, बाँसुरी देती हूँ वो भी। जो माधव जी हैं ये बेचारे पहने रहते सब, ये नहीं है मतलब डालते कहीं भी। और पहले तो मैं सोचती थी ऐसे उतर जाती है भाई, तो समझ नहीं आता था। जैसे ही मुझे पता नहीं था, तब से मुझे पता चला कि हाँ ये इतनी शैतानी करते कि खुद उतार देते हैं। तो मुझे ना मतलब रात में जैसे सोई तो रात में सपना आता था, बारी बार तो पता भी नहीं रहता था, तो फिर थोड़ा थोड़ा याद रहता था मुझे। तो अब जैसे ये माधव जी आए ना मेरे घर पे, तो ये इनके आने से पहले मुझे काफ़ी टाइम तक सपने में ऐसे दिखते रहे कि मेरा मन था इनको लेने के लिए, तो ऐसे सपने में दिखते रहे। तो मैं सोचती थी मैं कैसे भगवान दर्शन दे रहे हैं, तो ये नहीं पता था कि ये आने वाले हैं मेरे घर पे, इनकी भी सेवा करनी है। तो फिर ये आए, इनके आने से खूब ज़्यादा भक्ति बढ़ गई है, मतलब टाइम हो थोड़ा टाइम देना पड़ रहा है, क्योंकि पहले ये थे इनकी सेवा, जितनी इनकी सेवा करती थी बस इतना ही। फिर ये आए, इनकी ज़्यादा सेवा बढ़ गई है। और आप सब जैसे भक्ति करते हो, आपको तो पता ही है कि भाई भगवान की भक्ति करना आसान नहीं होता। तो इसलिए मैं तो यही बोलूँगी, आप भी सेवा करो अच्छे से, थोड़ा आनंद पाओ। जैसे मैं आनंद में रहती हूँ ठाकुर जी के, अपने माधव लड्डू बाबू के साथ। जैसे मैं फ्री होती हूँ तो मैं किसी से कोई इतना मतलब नहीं रखती कि बाहर किसी के साथ बात करनी या किसी के साथ जाना, कोई वो नहीं है। बस इनसे ही मेरी अटैचमेंट है, इनके साथ ही मैं टाइम बिताती हूँ बस। तो भक्तों में ये बोल रही हूँ कि क्या कहते हैं नहीं, बच्चों को समझने में टाइम लगता है, भगवान को समझने में टाइम नहीं लगता। बच्चों को जैसे हम सिखाएंगे उसे सीख जाएंगे, पर जो भगवान होते हैं ये तो हमें सिर्फ सिखाते हैं, जो ये करते हैं अच्छा ही करते हैं। हम एक टाइम ये बोलते हैं कि अरे यार ये भगवान ने क्या कर दिया, भगवान को दोष देते हैं ना सब, तो ये गलत बात है भगवान को दोष देना। जो हमने कर्म करे हैं तो हमें तो उसका फल या कुछ भी मिलेगा ना। हम अच्छे कर्म करेंगे तो हमें अच्छा फल मिलेगा, जो हम बुरे कर्म करेंगे तो बुरा ही फल मिलेगा ना। इसलिए भक्तों अच्छा कर्म करो तो अच्छा ही फल मिलेगा। और कोई मुश्किल आ जाती है तो ठाकुर जी से बोलो ना, ठाकुर जी सोल्व करेंगे। तो मैं तो कोई परेशानियाँ कोई प्रॉब्लम होती है तो मैं तो अपने माधव लड्डू से ही बोलती हूँ, ठाकुर जी मैंने आपके छोड़ दिया, बस आप करना जो करना। आप भी ऐसा ही मतलब परेशानी तो बहुत बड़ी आ रही है, बस मैं किसी को बोलती नहीं हूँ, तो ठाकुर जी को बोला जो करना आप ही करना। बस इनसे ही प्रार्थना है मेरी, तो मेरे घर में जो अच्छा हो रहा पूरा हो रहा सब आप ही देखो। मैंने अपना पूरा घर ही आपको सौंप दिया, आपके फिर मेरा क्या है, मेरा कुछ नहीं है, ठाकुर जी वो तो सब आपका ही है। हम तो यहाँ इंसान हैं तो निभा रहे हैं, देन तो आपकी है ठाकुर जी। बस ऐसे ही टाइम ठाकुर जी के साथ टाइम बीतता है। भक्तों आप भी ऐसे ही टाइम बिताओ और आनंद पाओ, जैसे मैं अपने ठाकुर जी के साथ आनंद करती हूँ। हरे कृष्णा राधे राधे, हरि बोल।